अगर तुम AMD के Ryzen 5 7600 को MSI के B650ME मदरबोर्ड के ऊपर लगाते हो और साथ में Kingston Fury 20 16GB DDR5 5200 मेगाहर्ट्ज की रैम, उसके बाद उसके अंदर स्टोरेज के लिए 1 TB की कोई भी NVMe SSD लगा करके गेमिंग के लिए RTX 5060 लगा देते हो और इन सबको पावर देने के लिए डीपकूल की PL650D और साथ में अपने ही पसंद का कोई कैबिनेट लगा लेते हो, तो ये तुम्हारा 90,000 का एक पीसी बिल्ड तैयार हो जाता है जो कि तुमको 1080p और 1440p गेमिंग 60 FPS पे कराने के केपेबल है। और अभी 90,000 में इससे बेस्ट बिल्ड क्यों डब्लू, इससे बेस्ट बिल्ड नहीं मिलेगा।